अस्सलाम व्यूअर्स, उम्मीद है सब भाई खैरियत से होंगे। रॉयल हंटिंग स्टोर से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं अपने भाइयों के लिए यूज में बहुत ज्यादा हमारे पास जितनी वैरायटी आई है सारी पीसीपी में आपके लिए लेके आया हूँ और काफी मुनासिब प्राइस में लाया हूँ। इंशाल्लाह आपको ये रेट नहीं मिलेंगे यूज में, ठीक है। और ब्रांड न्यू जो है उनके भी रेट्स आपको बता देंगे। इसमें यह है कि आपको इंशाल्लाह जितना हो सकेगा हम अच्छा रेट देंगे, ठीक है। जो यूज में हमारे पास वैरायटी आई है, अक्सर भाई हमें कहते हैं कि यार हमें यूज में चाहिए मुनासिब प्राइस में, वो हमारा इतना बजट नहीं है, तो उस हिसाब से हमने जो है आज निकाला है कुछ स्टॉक, ठीक है। कुछ मजीद भी आ रहा है, तो ये आप जैसे मेरे सामने देख सकते हैं पड़े हैं 4-5 गन मेरे पास आई हैं। मैंने कहा भाइयों के लिए वीडियो बना देते हैं, और वैसे भी वीडियो हमारी काफी टाइम से नहीं आई थी। तो सबसे पहले अगर स्टार्ट करें, हमारे पास एक आई है जी CO2 में, ठीक है। ये आप मॉडल CP2 है और इसको आप पिस्टल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। इसका ये है कि आप ये नीचे से इसको खोलें और इसको आप पिस्टल में कन्वर्ट कर लें, ठीक है। इसको इस तरह करके ना, एक मिनट, ये उतार के ये अगर आप इसे एज अ पिस्टल यूज करना चाहते हैं पिस्टल यूज कर सकते हैं, एज अ राइफल यूज करना चाहते हैं एज अ राइफल भी इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। और इस गन की जो प्राइस है वो है 20,000 रुपये। CO2 में है, इसके अंदर CO2 सिलेंडर डलता है और वो सिलेंडर भी आपको मुनासिब पैसों में मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये अगर कोई भाई गन लेना चाहते हैं, एक की एक पीस है हमारे पास यूज में है, 20,000 रुपये इसकी कीमत है। कोई भाई लेना चाहते हैं रब्ता कर लें, ठीक है। टारगेट शूटिंग के लिए, घर में छिपकलियाँ वगैरह मारने के लिए, और आगे सप्रेसर इसके साथ दिया हुआ है। ये इसका लोडिंग मैकेनिज्म है, साइड से ऐसे लोड करते हैं, ठीक है। और ये इसका फायर है, ठीक है। तो ये काफ़ी प्यारा है और ये देख लें जी, इस तरह की कोई चीज़ है। 20,000 रुपये इसकी कीमत है। जो भाई लेना चाहते हैं रब्ता कर लें। दूसरे नंबर पे हमारे पास आ गई है P35X, ठीक है। 10 आउट ऑफ 10 कंडीशन में है, किसी किस्म का कोई स्क्रैच नहीं है गन के ऊपर, मैगजीन वगैरह सारा कुछ इसके साथ आपको मिलेगा। और ये गन आपको मिलेगी, डिमांड जो है इसकी 1,05,000 रुपये, ठीक है। तो कोई भाई लेना चाहते हैं 10 आउट ऑफ 10 कंडीशन में P35X स्लाइटली यूज, तो रब्ता कर लें। रेल नीचे लगी हुई है, 1,05,000 रुपये में ये आपको मिल जाएगी 10 आउट ऑफ 10 कंडीशन में, ठीक है। तीसरे नंबर पे हमारे पास आ जाती है रेक्सीमेक्स की गोन, 1,07,000 रुपये की आपको मिलेगी। तुर्किश है, स्लग चला सकते हैं आप इसमें, बड़ी पावरफुल गन है, ठीक है। इसकी अगर बात करें इसके साथ एक्सेसरीज, इसके साथ भी आपको मैगजीन्स और फिल प्रोप सारा कुछ सामान इसके साथ आपको मिलेगा। गन की कंडीशन की बात करें तो बिल्कुल साफ सुथरी है, सिवाय इसकी रेल के ऊपर हल्का सा स्क्रैच है, ठीक है, वो भी माउंट का, तो वो आप इसका इतना इशू नहीं है। बाकी ओवरऑल गन की बात करें तो बिल्कुल साफ सुथरी है और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लुक में है, ठीक है। ये देख लें, 1,07,000 रुपये इसकी कीमत है। जो भाई लेना चाहते हैं रब्ता कर लें, इससे मुनासिब रेट आपको नहीं मिलेगा पूरी मार्केट में, ठीक है। ये जो मैं आपको रेट दे रहा हूँ काफ़ी रिजनेबल है। और क्या कुछ लोग कहते हैं हमारा बजट कम है, हमें कम बजट में गन दीजिए, तो आपके लिए T-Rex ले गया हूँ बुल पॉप में, और कंडीशन भी बिल्कुल साफ सुथरी है। इसका बॉक्स भी साथ मौजूद है। और बात करें इस गन की, तो ये गन आपको मिल जाएगी विद बॉक्स सारी एक्सेसरीज के साथ। आपको सिर्फ और सिर्फ जो है वो 43,000 रुपये की 43 इसकी फाइनल प्राइस है। और गन जो है आप कंडीशन इसकी देख लें, कुछ इस तरह की है, इसमें कोई किसी किस्म का मसला नहीं है, ना ये रिपेयर है ना ये ओपन है, सिर्फ और सिर्फ 43,000 की, ठीक है। लेने के लिए रब्ता कर लें। और तीसरे नंबर पे हमारे पास इसमें ऑप्शन हमारे पास आया है एक M22, और काफ़ी अच्छी कंडीशन में, साफ सुथरी 10 आउट ऑफ 10 कंडीशन में ये गन है M22, ठीक है। इसकी अगर प्राइस की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ 50,000 रुपये में आपको मिलेगी। इसकी अगर मैं आपको वो दिखा दूँ कंडीशन, तो ये आपके सामने इसकी कंडीशन है, ठीक है। बॉक्स में मैगजीन वगैरह और फिल प्रोप हर चीज़ मिलेगी। और गन बिल बोल्ट एक्शन में है, राइफल स्टाइल में। कोई भाई लेना चाहते हैं सिर्फ और सिर्फ 50,000 रुपये में, ठीक है। 50,000 रुपये में ये मिल जाएगी। लेने के लिए रब्ता कर लें। नंबर आपको वीडियो के एंड में बता देते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ लास्ट में हमारे पास जो ऑप्शन आ जाता है जी, वो भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन गन है और बड़ी डिमांड है इस गन की, ठीक है। हर बंदा कह रहा होता है हम 60 तो ये मार्केट में तो वैसे न्यू ख़त्म हो गई है, तो स्लाइटली यूज़ में है, ठीक है। आपको बता देते हैं जी, ये गन है, ठीक है। और इसकी जो डिमांड है वो है, बल्कि प्राइस है जो 1,20,000 रुपये है। इसके साथ भी 2 मैगजीन और फिल प्रोप सारा कुछ साथ मिलेगा। गन की कुछ ये कंडीशन है। बाकी इस साइड से बात करें तो ये हल्का सा इसके प्लास्टिक वाले नीचे वाले पे, ठीक है, माइनर से यहाँ पर एक हल्का सा क्रैक आपको नज़र आएगा, ठीक है। ये बिल्कुल जो कि इतना कोई फ़र्क नहीं डालता इस पर किसी किस्म का। ये है कि अगर आप ये जुड़ भी जाता है साथ, ठीक है, हल्की सी इसको एल्फी की ज़रूरत है, तो ये साथ थोड़ा जोड़ के तो ये भी सेट हो जाता है, ठीक है। बिल्कुल माइनर सा ना होने के बराबर है, ठीक है, छोटा सा, इससे किसी भी किस्म का कोई फ़र्क नहीं आएगा गन पे। बाकी ओवरऑल गन आगे से 10 आउट ऑफ 10 है, कोई मसला नहीं है, किसी किस्म का कोई इशू नहीं है। ये आपको 1,20,000 रुपये की मिलती है, ठीक है। जो भाई लेना चाहते हैं रब्ता करना, इसके साथ 20 शॉट के ये वाले 2 मैगजीन भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। ये सारी रह गई थी जी हमारे पास जो है वो
यूज़ में वैरायटी जो हम आपके लिए लेके आए हैं, ठीक है। कुछ तो ऐसी हैं जो आई हैं और साथ ही निकल गई हैं, वीडियो की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। लेकिन अगर भाई लेना चाहते हैं रब्ता कर लें। हमारा जो व्हाट्सएप और फ़ोन नंबर है वो है 03188536661। शॉप की लोकेशन रावलपिंडी में है, ठीक है। ये स्टॉक सारा जो हमारे पास आया हुआ है, तो भाई लेना चाहते हैं रब्ता कर लें, फिर ना कहिएगा लेट हो गए हैं। तो ठीक है, ठीक।